जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल अतुल टेक बाजार में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको स्पीकर रिपेयर करना बताऊंगा, वो भी घर पे। आपने देखा होगा ज़्यादातर यूज़ करते हैं हम, तो स्पीकर की जो आवाज़ है वो ऑटोमेटिकली कम होने लगती है। हमें लगता है भाई प्रॉब्लम्स स्पीकर से है और यहाँ पे दोस्तों डस्ट जमा होने लगती है। कभी कभी यहाँ पे पानी वगैरह चले जाता है, उससे भी यहाँ पे इश्यूज आते हैं। तो इस वीडियो में आपको इसका सलूशन बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर से आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। सिंपली दोस्तों आपको इसके लिए प्ले स्टोर पे चले जाना है। स्पीकर क्लीनर रिमूव वाटर फिक्स एंड बूस्ट साउंड वाला जो यहाँ पे ऐप है, बहुत छोटा सा ऐप है, इसे आपको डाउनलोड कर लेना है। जितने भी ब्लॉकेज स्पीकर में होंगे ये ब्लॉकेज को खोल देगा और यहाँ पे जो स्पीकर का जो साउंड है काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको सिर्फ दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे और सबसे ऊपर वाला जो ऑप्शन है आपको डाउन में रखना है आपका जो मोबाइल है, और साथ ही साथ यहाँ पे जो साउंड है उसको मैक्सिमम रखना है, वॉल्यूम को जो है मैक्सिमम में रखना है। यहाँ पे दो मोड आपको देखने को मिलेंगे, मोड 1 मोड 2। पहले यहाँ पे आपको साउंड को जो है सबसे ज़्यादा वॉल्यूम जितना भी इंक्रीज आप कर सकते हो हाई लेवल पे रख देना है, मोड 1 और मोड 2। एक इसी प्रकार से यहाँ पे एक प्रोसेस होगी, एक अलग टाइप का यहाँ पे साउंड जनरेट होगा, आपको साउंड भी सुनाई दे रहा होगा। ये साउंड दोस्तों जो अगर आप स्पीकर पे हाथ रखोगे, जैसे कि यहाँ पे मैं मोड 2 करके दिखा देता हूँ, तो स्पीकर पे जैसे आप हाथ रखोगे तो यहाँ पे आपको कुछ साउंड के थ्रू एयर निकलती हुई दिखाई देगी प्रेशर के साथ, जिससे जो ब्लॉकेज है स्पीकर के वो यहाँ पे खुल जाते हैं और स्पीकर जो है स्मूथली यहाँ पे काम करने लगता है। मीन्स जो आवाज़ है क्लियर हो जाती है, बेटर हो जाती है। मोस्टली हमें लगता है कभी कभी कि सॉफ्टवेयर के थ्रू ऐसा हो रहा है, बट यहाँ पे डस्ट जमा रह जाती है या फिर और भी कुछ चीज़ें रहती है जो कि स्पीकर को ब्लॉक कर देती है। तो इस ऐप के थ्रू सिंपली आप यहाँ पे जो ब्लॉकेज है उसे खोल सकते हो, वरना दोस्तों आपको जाना पड़ेगा रिपेयर करने के लिए और बहुत सारे आपके पैसे भी खर्च हो जाएंगे। सिंपली आपको यहाँ पे एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है, आप घर पे ज़रूर करके देखिएगा और जो वॉल्यूम है वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे खुल जाएगा। तो अगर से दोस्तों आपको ऐसा लगता है कि यार आपके स्पीकर का साउंड कम हो गया है तो ज़रूर से इस ऐप को ट्राई करके देखिएगा। रियलमी के रिगार्डिंग और भी कोई क्वेश्चन आपके माइंड में होंगे मुझे कमेंट सेक्शन से जरूर से पूछिएगा, या फिर टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कर सकते हो। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ से मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए दोस्तों बोलते रहिए वंदे मातरम।